तो चलें एक ज़बरदस्त सी रेसिपी सहरी के लिए भी हो जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अतफ नाजिम और आज आप लोगों के लिए लेके आई हूं बहुत ही ज़बरदस्त पिज़्ज़ा ऑमलेट की रेसिपी। ये ऑमलेट जब आप पराठों के साथ खाएंगे ना तो सहरी का मज़ा दोबाला हो जाएगा। फिर चाहे ब्रेड के साथ खाएं, चाहे आप इसके सैंडविच बनाएं, चाहे आप इसको पराठे के साथ खाएं, बच्चे भी शौक से खाएंगे, बड़े भी शौक से खाएंगे। चलें जी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर मैं आप लोगों को इंग्रेडिएंट्स बता रही हूँ। तकरीबन 5 एग्स हम लेंगे, जिसमें हम हरी मिर्चें, बॉइल्ड चिकन, धनिया, टमाटर और प्याज लेंगे। एक प्याज, एक बड़ा टमाटर और थोड़ा सा धनिया ले लिया है। और उसके साथ साथ मैंने चिकन जो है वो श्रेड करके तकरीबन 1 कप इसमें ऐड कर दिया है। अब इसमें 1 बाय 1 एग ऐड करना है एक साथ। आपने इसी बाउल में नहीं तोड़ने, अगर एग ख़राब निकले तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है। अच्छा, सहरी का टाइम शॉर्ट होता है तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप इसकी तैयारी जो है वो रात को करके रख लें और उसके बाद सिर्फ आपने मिक्सिंग करनी है और आपने इसको फ्राई कर लेना है। इसमें आप ऑलिव्स और चीज़ भी ऐड कर सकते हैं श्रेड करके, लेकिन मैं ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि ऑलिव्स मेरे बच्चों को पसंद नहीं है और सहरी में चीज़ ऐड करके पराठे के साथ खाना थोड़ा हैवी हो सकता है। हाँ, ब्रेड के साथ खाएं तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे जी मैंने इसमें नमक ऐड किया है, काली मिर्चें ऐड की हैं, हाफ टी स्पून इसमें लाल मिर्चें ऐड की हैं। और यहाँ पे क्योंकि मैं चीज़ ऐड नहीं कर रही हूँ तो मैं यहाँ चिकन पाउडर ऐड करूँगी तकरीबन 1 टीस्पून। नमक आपने थोड़ा सा हाथ रोक के ही डालना है क्योंकि चिकन पाउडर में भी नमक होता है, ठीक है ना। तो मैंने इसमें 1 टीस्पून चिकन पाउडर ऐड कर दिया। 4 to 5 एग्स का ये ऑमलेट आपने बनाना है। पिज़्ज़ा ऑमलेट इतना मज़े का बनेगा, इतना लजीज बनेगा कि जो लोग ऑमलेट खाने में तंग करते हैं, जिनको पसंद नहीं है, वो भी खा लेंगे। अच्छा जी, अब यहाँ पे एक टिप है। ऑयल मैंने ऐड किया था इसमें तकरीबन 5 से 6 टेबलस्पून। और अब आपने यहाँ पे ये करना है कि पहले आपने पैन को अच्छा सा गर्म करना है, फिर उसमें आपने ऑयल ऐड करना है। आपने तकरीबन 30 सेकेंड ऑयल को मीडियम फ्लेम पे गर्म करना है और फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देना है। स्लो करके फिर आपने ये मटेरियल इसमें ऐड करना है और ढक देना है 5 मिनट के लिए, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे। ये पक्का है। और आप ये देखें कि ऊपर तक पक गया हुआ है, लेकिन ऊपर हमने कलर देना है। अब इसको हमने पलटना है बड़े तरीके से। आप चाहें तो इसके ऊपर प्लेट रख के भी इसको पलट सकते हैं और आप चाहें तो जिस तरह से मैं कर रही हूँ इस तरह भी कर सकते हैं। तो जनाब, ये ज़रूरी नहीं है कि हम बहुत ही ज़्यादा ट्रिक्स दिखाएं तो हम प्रोफेशनल शेफ़ होते हैं। हम घरेलू ख़वातीन बहुत ईजी सी कुकिंग करना चाहती हैं। उन्हीं ईजी तरीकों को लेके एक प्रोफेशनल शेफ़ आप लोगों को रेसिपीज़ डिलीवर कर रहा है, जिसको आप लोग पसंद भी कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। चलें जी, पलट के मैंने आपको दिखा दिया। पलट के भी आपने तकरीबन 3 मिनट इसको पकाना है, ढक के पकाना है। और फिर आपने इसको निकाल लेना है। फ्राइंग पैन के ऊपर मैंने प्लेट रखी और इसको पलट के निकाल लिया है। अब आप ये देखें कि इसकी लुक कितनी ज़बरदस्त है। आप यकीन करें कि इस रेसिपी को आप फर्स्ट सहरी में भी बनाएंगे ना तो सारे आपके दिल दादा हो जाएंगे। जिस तरह से मैं पीस कर रही हूँ इसी तरह से आप पीस कर सकते हैं, कट कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो स्लाइस में रखने के लिए स्क्वायर पीस भी कर सकते हैं। और पराठे के लिए जिस तरह से भी आप कटिंग करना चाहें कर लें। और अब आप ये देखें कि इतनी अच्छी मज़े की थिक लेयर बनी है और टेस्ट वाइज बहुत ही ज़बरदस्त है। आप चिकन पहले से बॉईल करके रख सकते हैं, वेजिटेबल्स की कटिंग पहले से करके रख सकते हैं। अगर रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।